नमस्ते, राम राम। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। तो गाइज़ मैं आपको आज दिखाऊंगा कि हम जो जहाँ पर रहते हैं पाकिस्तान में, तो आज हमारा यहाँ पर राम के नाम पे कोई खैरात है, बड़ी खैरात। तो यहाँ पूरे गांव के लोग इकट्ठे हुए हैं। मैं आपको दिखाऊंगा आज ये वीडियो बना के। तो गाइज़ ये आप गाँव देख रहे हो, ये हमारा गाँव है। तो ये हमारी फसल है पाकिस्तान में, यहाँ गंदम की फसल। और वो जो है वो भी हमारा गांव है, बहुत बड़ा गांव है। तो फाइनली हम वहाँ पर चलेंगे अभी और आपको दिखाएंगे ये राम के नाम की बड़ी खैरात की है। तो वहाँ पर चलेंगे, काफ़ी गांव के लोग और आसपास के लोग आए हुए हैं, उनसे भी आपको मिलाएंगे। तो ये हमारी फसल है, ये हमारे गांव है, ये देख रहे हो, ये हमारे गांव है, घर हैं पाकिस्तान में। तो मैं वहाँ जा रहा हूँ जहाँ पर बड़ी खैरात। तो दोस्तों हम जा रहे हैं जहाँ पर खैरात है। ये हमारी कच्ची सड़कें हैं, ये हमारी ज़मीन है और वो हमारे घर हैं। ठीक है, आप शायद लोग देख रहे होंगे, छोटे बच्चे खेल रहे हैं, उधर ये खैरात है। राम के नाम की खैरात। तो हम जाएंगे वहाँ पर, गांव के सारे लोग इकट्ठे हुए हैं और आसपास के भी लोग आए हुए हैं, तो उनसे भी आपको मिलाएंगे।